Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hello viewers, I am Muhammad Abdul Habib. Welcome you all to In Tutorial for Accounts. In this video, we'll be discussing the chapter Partnership Accounts under Unit 4, Chapter 4. And it's a chapter for intermediate second year students for State Board of Telangana. In this video, I'll be explaining the topic, how do partners maintain their capital account? So the topic for today is methods of preparing capital accounts. So if you refer the reader, the page numbers are 138, 139. So there are two methods of maintaining partner's capital account. Partner's capital account can be maintained under fixed capital method and fluctuating capital method. So partner's capital account maintain karne ke do tarike rehte hain. Ek hai fixed capital method, dusra hai fluctuating capital method. In this video we'll be discussing the first method, which is fixed capital method. So when partners agree that amount of capital contributed by them shall remain fixed and shall not be reduced or increased during the tenure. अगर partners ये decide कर रहे कि उन लोग जो business में पैसा invest कर रहे, the capital which is invested by the partners should remain the same during the tenure of the business. मतलब जब तक वो लोग business partnership का business कर रहे, तब तक वो लोगों का capital balance same रहना. It should neither reduce nor increase. Then they follow fixed capital method. So it should neither be reduced or increased during the tenure of the partnership business. The capital accounts of partners are said to be fixed. तो यहाँ पे partners का इरादा क्या रहता? वो लोग जो पैसा business में invest कर रहे, during the tenure of the partnership business, वो लोगों का capital balance same बताना. It should neither reduce nor increase. उसको हम क्या बोलेंगे? Fixed capital method बोलके बोलेंगे. It is said to be fixed. The capital accounts shows only the amount brought in by partners at the time of becoming partners of the business and additional capital brought in by the partners. So, वो capital account में fixed capital method के हिसाब से capital account में क्या बताएंगे? The amount which they have invested into the business when they have become the partners of the business. So, capital invested बताएंगे and additional capital introduced by them. What is additional capital? बाद में फिर से business में जो पैसा invest कर रहे वो additional capital रहेगा. तो according to fixed capital method, capital balances में क्या बताएंगे? The amount which the partners has invested into the business and additional capital which they have introduced into the business. फिर उसके बाद दूसरे जो adjustments रहते हैं, the adjustments such as interest on capital, drawings, interest on drawings, salary or commission to partners, share of profit and losses will be recorded separately in an account known as करंट अकाउंट. क्योंकि यहाँ पे पार्टनर्स जो बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करते हैं, हम उसको कैपिटल बोल के बोलते हैं. तब ये जो कैपिटल है, ये बिजनेस में इन्वेस्ट करने के बाद द बिजनेस शुड पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल टू पार्टनर्स. तो ये जो एडजस्टमेंट है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का, फिर समटाइम्स द बिजनेस द पार्टनर्स कैन ऑल्सो विथड्रॉ सम अमाउंट फ्रॉम द बिजनेस फॉर देयर पर्सनल यूजेस विच इज कॉल्ड एज ड्रॉइंग्स. तो ये जो एडजस्टमेंट है ड्रॉइंग्स, फिर वॉट एवर दे आर विथड्रॉइंग फ्रॉम द बिजनेस फॉर देयर पर्सनल यूज they pay interest on drawings to the business. So ye jo adjustment hai on interest on drawings, and partners are also entitled to receive salary and commission. So ye jo adjustment hai salary or commission, and partners also have a right to share in profits of the business. So share of profit or loss in the business. So ye jo adjustment rahenge, interest on capital, drawings, interest on drawings, salary to partner, commission to partner or profit or loss share. तो ये पूरे एडजस्टमेंट्स क्या करेंगे आप, इंस्टेड ऑफ शोइंग इन कैपिटल अकाउंट, इट विल बी शोन इन ए सेपरेट अकाउंट कॉल्ड एज करंट अकाउंट. नाउ लेट अस डिस्कस हाउ डू वी प्रिपेयर कैपिटल अकाउंट्स अंडर फिक्स्ड कैपिटल मेथड. तो फिक्स्ड कैपिटल मेथड अगर फॉलो कर रहे हैं आप, तो दो अकाउंट्स मेंटेन करेंगे. एक है करंट अकाउंट, दूसरा एक है कैपिटल अकाउंट, दूसरा है करंट अकाउंट. सो अंडर कैपिटल अकाउंट what we have learned here, under capital account only the balances which they have introduced at the time of becoming the partner it will be shown and additional capital will be shown. तो सबसे पहले क्या लिखेंगे आप, by balance brought down, opening balance. जब ये लोग business में partner बन रहे उस वक्त जो पैसा invest करे, for example a partner has invested rupees 1 lakh here, so it will be shown as rupees 1 lakh. Next he has invested additional capital that he has invested is rupees 40,000. तो फिर से ये बंदा business में कितना पैसा invest कर रहा, 40,000. It will be shown as by cash slash bank account additional capital brought in by the partner. तब ये बंदे के पास, सिर्फ ये बंदे के capital account में क्या बताएगा, the amount which he has invested at the time of becoming the partner and the additional capital that he has introduced during the business. तो सिर्फ यहाँ पे ये बंदे का capital investment बताएगा. Next here यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, to cash slash bank capital withdrawn if any. मतलब
बिजनेस में से अगर पार्टनर परमानेंट पैसा विथड्रॉ कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल इफ यू टेकन विथड्रॉन इफ यू टेकन एन अमाउंट ऑफ रुपीज 20,000, तो वो बंदे के कैपिटल में से 20,000 रुपए आप कम करेंगे. नो हिज कैपिटल बैलेंस विल बी द टोटल ऑन क्रेडिट साइड इज 1,40,000. तो ये बंदा 1,00,000 रुपए बिजनेस में इन्वेस्ट करा था, बाद में 40,000 एडिशनल कैपिटल इन्वेस्ट करा था, तो ये बंदे के पास कैपिटल अकाउंट में बैलेंस क्या बताना, 1,40,000 बताना. बट इसमें से ही हैज विथड्रॉन रुपीज 20,000. तो यहाँ पे आप दोनों तरफ टोटल 1,40,000 लिखेंगे. एज ही हैज विथड्रॉन 20,000 परमानेंटली फ्रॉम द बिजनेस, देन हिज कैपिटल बैलेंस विल बी ओनली 1,20,000. दिस विल बी रिटन एज टू बैलेंस कैरीड डाउन, विच विल बी रिकॉर्डेड हियर एज क्लोजिंग. दिस इज टर्म्ड एज क्लोजिंग बैलेंस. द सेम बैलेंस विल बी ब्रॉट डाउन हियर एज बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन. तो यहाँ पे क्या, ये बंदे का आप कैपिटल बैलेंस क्या है, 1,20,000 है. देन व्हाट अबाउट द रिमेनिंग एडजस्टमेंट सच एज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ड्रॉइंग्स, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, सैलरी और कमीशन टू पार्टनर एंड द शेयर ऑफ प्रॉफिट और लॉस. दीज एडजस्टमेंट विल बी रिकॉर्डेड इन ए सेपरेट अकाउंट कॉल्ड एज करंट अकाउंट. सो एंड इवन करंट अकाउंट हैज एन ओपनिंग बैलेंस. इफ इट इज ए क्रेडिट बैलेंस इट विल बी रिकॉर्डेड एज बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन, दिस इज एन ओपनिंग बैलेंस. एंड इफ इट हैज ए डेबिट बैलेंस इट विल बी रिकॉर्डेड एज टू बैलेंस ब्रॉट डाउन. तो यहाँ पे जो दो चीजें दिख रहे हैं आपको, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन और बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन, फॉर्मेट में इन दोनों में से कोई एक चीज आएंगी. इफ क्रेडिट बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट इज गिवन इट विल बी रिकॉर्डेड एज बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन, इफ डेबिट बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट इज गिवन इट विल बी रिकॉर्डेड एज टू बैलेंस ब्रॉट डाउन. अब इसके बाद पार्टनर जो पैसा बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो कैपिटल बैलेंस रहेगा, द पार्टनर इज एंटाइटल्ड टू रिसीव इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ऑन इट. तो इसमें पार्टनर को पैसे आ रहे, इट विल बी रिकॉर्डेड ऑन क्रेडिट साइड एज बाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. फॉर एग्जाम्पल हिज करंट अकाउंट बैलेंस इज 50,000. तो ये बंदे को इस पे जो है ना एक 10% इंटरेस्ट मिल रहा, समझे, इट विल बी 5,000. 50,000 का 10% क्या होता, 5,000 होता. So 10% of 50,000 will be 5,000. How do we get it? We'll be reducing 10 if you are calculating 10%. So 50,000 में से एक जीरो कम कर दीजिए आप, 5,000 बचते. Next, if the business is paying salary or commission to partner, for example, the business is paying salary or commission to a partner for of rupees 10,000. Next, it will be credited with profit and loss, his share in profits. अब जो profits बांट रहे हैं आप, उसमें से partner का भी हिस्सा रहेगा. So it will be credited to his account. For example, he is getting a share of rupees 5,000 from profits, so it will be recorded here. फिर इसमें से adjustments क्या क्या complete करें आप, interest on drawings complete करें, interest on capital complete करें, salary और commission complete करें, next share of profit complete करें. तो share of profit के अलावा share of loss भी रह सकता है. If it is a profit, it will be recorded as by profit and loss, sharing profits. If it is a loss, it will be recorded as to profit and loss account, sharing loss. तो यहाँ पे भी ये to profit and loss और यहाँ पे by profit and loss जो दिख रहा, इन दोनों में से सिर्फ एक चीज आएंगी, ओनली वन थिंग विल बी रिकॉर्डेड, आइदर इट कैन बी रिकॉर्डेड एज बाय प्रॉफिट एंड लॉस और इट कैन बी रिकॉर्डेड एज टू प्रॉफिट एंड लॉस. अब बचा क्या, ड्रॉइंग्स, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स. व्हाट डू यू मीन बाय ड्रॉइंग्स, द अमाउंट व्हिच ए पार्टनर हैज विथड्रॉन फ्रॉम द बिजनेस फॉर हिज पर्सनल यूज. जो पार्टनर बिजनेस में से अपने ज्यादा काम के लिए पैसे निकालते हम उसको ड्रॉइंग्स बोल के बोलते. फॉर एग्जाम्पल ही हैज विथड्रॉन हियर, ये जो ड्रॉइंग्स है ये परमानेंट ड्रॉइंग्स है. अब ये जो ड्रॉइंग्स होंगे ये बिजनेस में से अपने पर्सनल काम के लिए अगर वो बंदा कुछ विथड्रॉ कर रहा, फॉर एग्जांपल ही हैज विथड्रॉन एन अमाउंट ऑफ रुपीज 10,000 फ्रॉम द बिजनेस, देन जैसा ही वो बंदा कैपिटल इन्वेस्ट कर रहा तो ही इज एलिजिबल, ही इज एंटाइटल्ड टू रिसीव इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. सिमिलरली व्हेन ही विथड्रॉज द अमाउंट फ्रॉम द बिजनेस, ही इज लायबल टू पे इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स. क्योंकि कैपिटल में पैसा पार्टनर का रहता, बिजनेस यूज कर रहे, तो बिजनेस इज लायबल टू पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल टू द पार्टनर. तो वो पार्टनर के लिए इनकम है. ड्रॉइंग्स में पैसा बिजनेस का रहता, पार्टनर इज विथड्रॉइंग फ्रॉम द बिजनेस, सो दिस टाइम द पार्टनर इज लायबल टू पे इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स टू द बिजनेस. तो वो पैसा पार्टनर कैपिटल में से ही डिडक्ट करेंगे. सेम 10,000 पे 10% इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स ले रहे, समझिए, देन इट विल बी 1,000 रुपीज. अब इसका बैलेंसिंग कैसा करेंगे आप, तो ये बंदा जब बिजनेस में आया था, ही हैज इन्वेस्टेड 50,000 रुपीज, फिर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 5,000 मिला, देन हिज कैपिटल बैलेंस विल बी 55,000 रुपीज, ही इज एंटाइटल्ड टू अ सैलरी और कमीशन ऑफ 10,000, देन हिज कैपिटल बैलेंस विल बी 65,000 रुपीज एंड ही इज आल्सो गेटिंग अ शेयर ऑफ 5,000 रुपीज, देन हिज कैपिटल बैलेंस विल बी 70,000 रुपीज. 50 प्लस 10 60, 60 प्लस 5 65, 65 प्लस 5 70. तो ये बंदे का कैपिटल बैलेंस क्या है, 70,000 है. Whereas he has withdrawn 10,000 from it, so then the capital balance will become 60 and again he is liable to pay interest on drawings of rupees 1,000, then the capital balance will be only
59,000। तो अब यहाँ पे देखिए ये टू बैलेंस बर्डन का अमाउंट क्यों नहीं लिख रहे हम, अगर करंट अकाउंट का बैलेंस डेबिट बैलेंस बताता तभी लिखते। अब यहाँ पे क्योंकि हम क्रेडिट बैलेंस स्टार्ट करें सो वी विल नॉट राइट दी डेबिट बैलेंस ऑफ करंट अकाउंट। फिर उसके बाद यहाँ प्रॉफिट एंड लॉस का अमाउंट क्यों नहीं लिख रहे आप, ये शेयर इन लॉस है, एज ही हैज अ शेयर इन प्रॉफिट्स एट द सेम टाइम ही कैन नॉट हैव अ शेयर इन लॉस। अगर रहता तो हम यहाँ पे टू बैलेंस बर्डन लिखते थे, यहाँ पे टू प्रॉफिट एंड लॉस शेयर इन लॉसेस लिखते थे। अब ये बंदे का कैपिटल बैलेंस क्या है, 70,000 है, जिसमें से ये बंदा 10,000 विद्रॉ करा, इसमें 1,000 इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स पे करना है, देन हिज रिमेनिंग कैपिटल बैलेंस विल बी 70 - 10 = 60, 60 - 1 = 59,000 विच विल बी रिकॉर्डेड हियर एज टू बैलेंस कैरिंग डाउन, इट विल बी रिकॉर्डेड हियर एज टू बैलेंस कैरिंग डाउन एंड द सेम विल बी ब्रॉट डाउन हियर एज बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। तो आज ये बंदे के पास कितने पैसे हैं, 59,000 रुपीज है। अगर हम डेबिट बैलेंस से स्टार्ट करते, अब इस तरफ का टोटल 70,000 आ रहा और इस तरफ का टोटल 11,000 आ रहा, तो जो डिफरेंस अमाउंट रहेगा तब हम क्या लिखेंगे, विल बी रेडिंग इट एज बाय बैलेंस कैरिड डाउन एंड द सेम विल बी ब्रॉट डाउन ऑन अपोजिट साइड एज टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। बट दोनों बैलेंसेस एक साथ आपको नहीं देता क्वेश्चन में, अगर करंट अकाउंट क्रेडिट बैलेंस दिया हुआ है तो करंट अकाउंट डेबिट बैलेंस में देंगे, अगर आप क्रेडिट बैलेंस से स्टार्ट कर रहे तो बैलेंस कैरिड डाउन जो है ना आपको यहीं पे क्रेडिट में, यहाँ पे जो अगर आप डेबिट बैलेंस से क्रेडिट बैलेंस से स्टार्ट कर रहे भाई बैलेंस ब्रॉट डाउन से शुरू कर रहे तो टू बैलेंस कैरिड डाउन आएगा, द सेम विल बी ब्रॉट डाउन ऑन अपोजिट साइड एज बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन। अगर आप टू बैलेंस ब्रॉट डाउन से स्टार्ट कर रहे देन यू विल बी गेटिंग बाई बैलेंस कैरिड डाउन विच विल बी ब्रॉट डाउन ऑन अपोजिट साइड एज टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, बट दोनों कैरिड डाउन एक साथ नहीं आते, दोनों ब्रॉट डाउन भी एक साथ नहीं आएंगे। Hope you have understood the topic and hope you have liked the video. If you like the video, do subscribe to the channel and to my channel Ends Tutorial for Accounts. And if you are a new subscriber to my channel, don't forget to press the bell icon for further notifications. Do like my video, post your valuable comments and do share it with your friends, relatives and all. Just one share can help someone to learn something. See you all in next video. Jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.